अगर आपको अपना काम आता है तो आपको बिल्कुल किसी चीज की फिक्र नहीं करनी, बिकॉज उसके बाद सिर्फ वक्त की बात होती है। लोग या तो आज आपको पहचानेंगे, या तो कल पहचानेंगे, या तो परसों पहचानेंगे जरूर। इंसान एक दुकान से 5 घर बना सकता है या 5 घरों से एक दुकान बना सकता है? एक दुकान से। तो इसका मतलब पहले दुकान बनाने